हेलो एवरीवन, वेलकम अगेन माय यूट्यूब चैनल मम्मा बच्चा टॉक्स। आज हम फोनिक साउंड ई के बारे में पढ़ेंगे। मैंने मेरे प्रीवियस वीडियो में आपको ए के बारे में बताया था। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके चेकआउट कीजिए। ए और ई दोनों का साउंड लगभग सेम ही होता है और बच्चा वहाँ पे कंफ्यूज भी होता है। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊँगी कि बेसिक डिफरेंस क्या है। अब जब भी आप अपने बच्चे को कोई वर्ड पढ़ा रहे हो तो आपको हमेशा एप्पल, बॉल, कैट, डॉग, इस तरह से ही बच्चे के सामने वर्ड को बोलना है, ताकि बच्चे को ईच एंड एवरी लेटर का फोनिक साउंड अच्छे से रिवाइज हो जाए, वो उसे बिल्कुल भी ना भूले। तभी वो उसको फोनिक साउंड एक पर्टिकुलर वे में याद होंगे, वो उसे बिल्कुल भी नहीं भूलेगा। अब चलिए हम फोनिक साउंड ई को रिवाइज करते हैं। ई का साउंड ए होता है, मैंने आपको पहले भी बताया था। अब जैसे पहले आप दो वर्ड को आपस में ज्वाइन कीजिए फोनिक की हेल्प से। ए ब एब, ए क एक, ए ड एड, ए फ एफ, ए ग एग, ए क एक, ए ज एज, ए क एक, ए ल एल, ए एम, ए न एन, ए प ए क्व एक्व, ए र एर, ए स एस, ए ट एट, ए व एव, ए व एव, ए य एय, ए ज एज। इस तरह से आपको अपने बच्चे के सामने रोज 2 लेटर ब्लेंड प्रैक्टिस करना होगा। जब आप 2 लेटर ब्लेंड से 3 लेटर ब्लेंड पे स्विच करेंगे तो आपको ए ड इस तरह से नहीं बोलना है, क्योंकि आपका बच्चा ए ड ये बोलना जान चुका है। उसको इसका साउंड अलग से नहीं बताना है। आपको ब एड बैड, प एग पैग, एन हैन, n at net, r at red, d and dan, p at pet, j at jet, l egg leg, t and ten। इस वे में अपने बच्चे के सामने बोलना है, क्योंकि 3rd लेटर ब्लेंड पे स्विच करने के पहले ही वो 2 लेटर ऑलरेडी सीख चुका है। जब तक आप उसको पूरी तरह से 2 लेटर ब्लेंडिंग ना सिखा दे तब तक आप 3 लेटर पे स्विच ना करें। अब आप आगे की प्रैक्टिस के लिए कुछ भी ड्रिल ले सकते हैं। ये मेरे बच्चे की बुक है, इसमें बहुत सारा पैटर्न दिया हुआ है जिसकी हेल्प से वो इजीली बच्चा वर्ड बना सकता है। जैसे ऐड, ब ऐड बैड, ऐड फैड, र ऐड रेड, ल ऐड लेड, व ऐड वैड। एग, ब एग बैग, एग एग, क एग कैग, ल एग लेग, p egg peg, n d and dan, h and hen, m and man, p and pan, t and tan, at g at get, b at bed, p at pet, j at jet, s at set, l b l bell, t l tell, s l sell, v l well, एल हेल, ई एस टी एस्ट। अब थोड़ा ये डिफ़िकल्ट लेवल है। हम जब बच्चा यहाँ तक सीख जाता है तो हम डिफ़िकल्ट भी समझाना शुरू कर देते हैं। जैसे ई डबल एल एल होगा, वैसे ही बच्चे को अब पर्टिकुलर एक एक का साउंड पता है तो वो इजीली समझ जाएगा। एस्ट, ब एस बेस्ट, न एस नेस्ट, र एस रेस्ट। अब सी एच चेस्ट, प एस्ट पेस्ट। अगर आप चाहें तो पहले सिर्फ सिंपल वर्ड्स को ही प्रैक्टिस करवाइए अपने बच्चे को डेली। उसके बाद जब वो बच्चा इजीली बहुत अच्छे से 3 लेटर बिना साउंड के इजीली पढ़ ले तो आप फिर बड़े बड़े सेंटेंस पे स्विच कीजिए। अब जैसे कि ये सेंटेंस है, इसको इस तरह से पढ़ेंगे। एड फैड, ह एज हैज़, अ ह एन हैन, फैड हैज़ अ हैन। ऐसे
द। अब ये TH इसको हम फोनिक की हेल्प से नहीं बना सकते हैं, ये साइट वर्ड है, आपको इसको स्पेलिंग के थ्रू बच्चे के सामने बार बार रिपीट करना है। TH द, तो वो ऑटोमेटिक जब भी देखेगा तो उसको समझ में आ जाएगा। ह एन हैन, इज एड रेड, द हैन इज रेड। ऐसे ही ट एंड टैन वाइट, वाइट साइट वर्ड है, ये फोनिक की हेल्प से नहीं पढ़ सकता है बच्चा, इसको आपको WHITE बार इस वे में बच्चे के सामने बोलना है तो उसको स्पेलिंग याद हो जाएगी और जब भी वो WHITE देखेगा तो ऑटोमेटिक वाइट बोलेगा। एग्स, टैन वाइट एग्स। ह एन हैन, लेस एन एग, हैन लेस एन एग। एड फैड लव्स, ये लव्स साइट वर्ड है, इसको भी आपको स्पेलिंग के थ्रू बच्चे के सामने बोलना है तो वो इसकी स्पेलिंग याद करेगा और जब भी लव्स देखेगा वो ऑटोमेटिक लव पढ़ेगा उसको। ह इज हीज, एड पेट, फैट लव्स हिज पेट। ईट, ईट is a bell, it is a bell। भी एक साइट वर्ड है, एड रेड एंड पेन, अ रेड पेन। अब ये दीपा एक नाम है तो आपको डबल ई का मतलब बच्चे को ई बताना है। दीपा एस हैज, ट एंड टेन, प एंड पेन, दीपा हैज 10 पेन्स। इस तरह से आप 3 वर्ड से फिर एक सेंटेंस जो स्मॉल शॉर्ट सेंटेंस होते हैं आप उस पर स्विच कर सकते हैं। फिर आप कुछ इस तरह की वर्कशीट भी बच्चे को प्रैक्टिस करवा सकते हैं। जब वो ये पिक्चर देखेगा और जो फिल इन द ब्लैंक्स देखेगा तो ऑटोमेटिक इससे उसकी स्पेलिंग भी इम्प्रूव होगी, वो स्पेलिंग को भी लर्न कर पाएगा और देखते ही से फिर जब नेक्स्ट टाइम जब भी वो इन पिक्चर को देखेगा और इस टाइप के जो वर्ड देखेगा तो उसको धीरे धीरे करके इसके साउंड को रिकग्नाइज करना और उसको याद करना उसके लिए बहुत इजी हो जाएगा, वो अपने आप इन स्पेलिंग को बना पाएगा। अब जैसे कि ये वर्कशीट देखिए, इसमें इस तरह के कुछ वर्ड है और यहाँ पे एक पैटर्न दिया हुआ है कि लास्ट में ET है, तो आप अपने बच्चे को कुछ इस टाइप के वर्ड भी आइडेंटिफाई करने को बोल सकते हैं कि यहाँ पे आपको ऐसे वर्ड ढूंढना है जिसके लास्ट में ET है, तो बच्चा यहाँ से जेट और जिसमें भी एट नेट, इस तरह से बच्चा खुद से वर्ड ढूंढेगा। इससे बच्चे की रीडिंग स्किल इम्प्रूव होगी और उसका कंसंट्रेशन लेवल भी बढ़ेगा। आप चाहे तो इस तरह की बुक ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।